हेलो, गुड मॉर्निंग, राम राम, प्रणाम दोस्तों। अभी मैं हूँ साउथ में, और साउथ में देख सकते हैं चावल का खेती बहुत ज़्यादा होता है। इंडिया में सब तरफ अभी चावल का कटाई करने का समय आ गया है। तो मैं अभी पेंडबुर्ला पहुँचने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं इधर का रोड काफ़ी अच्छा है। इधर ज़्यादा ट्रैफिक नहीं मिलता है, काफ़ी अच्छा लगता है चलाने में। छोटा सा वीडियो है, अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। अभी आप सबको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय आप सभी को।